$24.5 billion. That's how big the coding industry is right now. From video games to self-driving cars, eye-tracking tech, electric skateboards, space shuttle to this very website, everything is built with code. Even in the job market, coding jobs are known for paying a hefty amount. So naturally, learning to code is the go-to thing for college students for learning a job, chahe tum kisi bhi branch se. But today, coding has taken me places. I have completed my BTech in AI from IIT Hyderabad, did a Microsoft intern, and now also have a job which is also in software and coding. But meri kahani na thodi si different hai. Maine dimag mein paise lekar coding nahi start ki thi. Maine coding start ki thi annoyance se. Annoyance from my school curriculum. Ab 11th mein jyada time bio nahi lena tha, to I took computer science with zero knowledge about coding. Ek saal ho gaya aur mujhe school ka C jo padha rahe the, mujhe bilkul samajh nahi aa raha tha. I was about to give up, but at this point something called Python caught my eye. I thought yaar khud se seekhne ka try karke dekhte hain, and that changed everything. And Python actually made the difference. Ab syntax se darr nahi lag raha tha, aur YouTube pe seekhne se I was understanding everything. I was so excited to learn new things. I even downloaded the whole ebook about Python and completed it in my 11th. I was going through different YouTube channels, learning new things, and also making a lot of projects. Very basic, but tab it was a very big deal for me. Looking back, I was always more interested in using the code that I learned to build something instead of just learning. And years down the line, I realized ki project-based learning was the most effective thing to do. But abhi kya? Main 12th mein aa gaya and I did not have enough time to invest in coding. So 12th chala gaya JEE preparation mein, aur uske baad jab Josa counseling ki baat aayi, tab main set tha ki kisi bhi college mein ho, main CSE leke hi jaunga, kyunki engineering ke baare mein aur kuch pata ho na ho, coding mein maza aa raha tha. But somehow I ended up in IIT Hyderabad, not in CSE but a very new branch called AI. मैंने सोचा था इसमें बहुत सारा कोडिंग होगा, लेकिन कॉलेज जाते ही रियलाइज हो गया कि इसका 90% इज जस्ट मैथ्स, बहुत गहरा गहरा मैथ्स. वो करने में बहुत दिमाग खराब हुआ, तो लगा कि यार कोडिंग ही कर लेते हैं, नॉर्मल जो कोडिंग पहले करते. इस टाइम पे आई जस्ट वेंट बैक टू लर्निंग पाइथन. मैं सीखने का ट्राई तो कर रहा था, लेकिन मैं ज्यादा सीख नहीं पा रहा था क्योंकि डिड नॉट हैव अ स्ट्रक्चर्ड प्रोग्राम. मेरे को पता नहीं था इसके बाद क्या करना है. मैं थोड़ा सा ऊप सीख लिया, फिर मैं थोड़ा सा गेम डेवलपमेंट सीख लिया, फिर मैं थोड़ा सा वो टीके इंटर वाली अजीब सी लाइब्रेरी सीख लिया. देयर वाज नो पाथवे फॉर मी. अब ऐसा नहीं है कि मैंने कोशिश नहीं की, मैंने पहले सेमेस्टर में सोचा था कि यार थोड़ा AI को टाइम देते हैं, लेट्स ट्राई टू लर्न. बट वेरी सून आई अंडरस्टूड कि इट टेक्स अ सर्टेन लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग, अ सर्टेन लेवल ऑफ एक्सपर्टीज टू स्टार्ट वर्किंग इन AI. सो दैट इज व्हेन आई थॉट कि ठीक है, कॉलेज के कोर्सेज को चलने देते हैं 2-3 और सेमेस्टर, फिर उसके बाद चालू करेंगे AI पे काम करना. तो आई वेंट बैक अगेन टू पाइथन. इन सब के बीच में सीनियर्स ऑल्सो स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट इंटर्नशिप्स एंड जॉब्स, एंड वो सब बीटीपी दिमाग में आने लगी. एंड आई स्टार्टेड लर्निंग DSA. बट कोई सीनियर इंटरव्यू बिट बोल रहा है, कोई सीनियर लीड कोड बोल रहा है, कोई सीनियर कुछ और ही तीसरा वेबसाइट बोल रहा है. मुझे समझ नहीं आ रहा कहां से करना. मैं इधर उधर बहुत घूमा. आई ऑनेस्टली जस्ट ट्राइड जगलिंग ऑल ऑफ देम, इट डिड नॉट गेट मी एनीवेयर. द वर्ल्ड इज शिफ्टिंग टुवर्ड्स स्किल बेस्ड लर्निंग. मतलब तुम कौन से कॉलेज से, उससे ज्यादा मैटर करता है कि तुम्हें वो चीज आती कितनी अच्छी. बट मोस्ट लोगों के पास कोई प्रॉपर रोड मैप ही नहीं होता. सो लेट मी इंट्रोड्यूस टू यू द करियर एक्सीलरेटर प्रोग्राम बाय MSI. नाउ हियर मी आउट. ये एक 3 सेमेस्टर का प्रोग्राम है जो 1 साल चलेगा, जिसे तुम कॉलेज के साथ साथ भी कर सकते हो. इसमें तुम्हें फ्रंट एंड डेवलपमेंट, बैक एंड डेवलपमेंट के नाम पे JavaScript, HTML, CSS, MongoDB एंड एवरीथिंग एल्स दैट यू नीड टू नो टू गेट इनटू द इंडस्ट्री, वो सब सिखाया जाएगा. और साथ में द होली ग्रेल ऑफ गेटिंग जॉब्स DSA भी सिखाई जाएगी. और इन सब के ऊपर यू ऑल्सो गेट सॉफ्ट स्किल्स क्लासेस, क्योंकि तुम्हें इंटरव्यू में बात भी करना है. दैट इज रियली इंपॉर्टेंट to crack an interview to be. And throughout this 1 year you'll also be working on projects, ताकि तुम coding को बस सीखो नहीं, use भी करना सीखो. और इन सब के ऊपर the best thing is if you do well in the first semester you can get a 120% scholarship. Yes, you heard me right. जितना पैसा डाले थे उससे ज़्यादा अंदर. मैंने खुद उनका curriculum देखा है and I cannot recommend enough कि go check the link in the description. MSI खुद तुमसे reach out करेगी with all the information that you need. You know life में हम बहुत सारा time सोचने में गवा देते हैं. I believe in shooting first and figuring out later. तो जाओ click the link in the description. अगर specially तुम third year में हो, you do not have time to experiment around with on the internet, meri taraf bhatakte mat firo, go click the link in the description and when MSI reaches out, understand everything and make the best decision. Best of luck. अब देखो तुम्हारे पास ये सब है, मेरे टाइम में ये सब कुछ नहीं था. मैं भटकता मुसाफिर इंटरनेट पे घूम रहा था, और ये घूमते घूमते मैंने रियलाइज किया आई एम नॉट मेकिंग मच प्रोग्रेस. तब मुझे थोड़ा सा गिल्ट हुआ कि यार मे बी AI ही सीख लेना चाहिए. बट कॉलेज से तो कहता ही नहीं, कॉलेज के कोर्सेस नाना. मैं गया इंटरनेट पे वापस ढूंढते हुए, और मुझे मिला द गॉड फादर ऑफ ऑल AI कोर्सेज, एंड्रयू एनजी. अब ये एनजी पाजी का कोर्स जो है, आई कांट स्ट्रेस दिस एनफ, अगर तुम्हें AI सीखना है इंटरनेट से, दिस शुड बी द फर्स्ट कोर्स दैट यू. दिस इज अ परफेक्ट ब्लेंड ऑफ मैथमेटिकल वाला कॉन्सेप्ट and also the application. और ना इसी टाइम पे आई गॉट रियली क्लोज टू टू ऑफ माई फ्रेंड्स अभिषेक अंगेश. इन दोनों के बारे में बेस्ट चीज ये है कि ये कभी खाली बैठते नहीं, ये हमेशा कुछ ना कुछ करते रहते हैं. दे आर ट्राइंग समथिंग न्यू, दे आर लर्निंग.
लर्निंग समथिंग न्यू, दे आर फिगरिंग समथिंग आउट ऑलवेज. तो आई ऑल्सो गॉट इन टू दिस हैबिट, और इसी बहाने में आई ऑल्सो ट्राइड आउट p5.js पे क्रिएटिव कोडिंग करना, थोड़ा सा एंड्रॉइड ऐप डेवलपमेंट, थोड़ा सा iOS ऐप डेवलपमेंट, थोड़ा सा वेब डेवलपमेंट भी ट्राई कर लिया, बट किसी में मजा नहीं. तो आई वॉज बैक टू पवेलियन की ठीक है, AI है इधर और इधर है अपना DSA एंड एवरीथिंग का डेवलपमेंट वाला नॉलेज, उससे कुछ तो करें. लेकिन यही बकचोदी करते करते सेकंड ईयर खत्म हो गया और अभी रियलाइज हुआ कि फक इंटर्नशिप सीजन आ गया. तो मैंने भी समर ब्रेक में अपना इंटर्नशिप प्रिपरेशन चालू किया, रोज 3-4-5 DSA के क्वेश्चन सॉल्व कर रहा था. देखो मेरे पास कैप की तरह कोई स्ट्रक्चर प्रोग्राम तो था नहीं, तो मैं इधर उधर करके चीजें सॉर्ट ऑफ मैनेज कर रहा बिना कोई स्ट्रक्चर के भी. थैंक्स टू द DSA लॉर्ड, मेरी भी इंटर्न लग गई पहले दिन पे ही. आई गॉट सिलेक्टेड फॉर एन SD इंटर्न एट माइक्रोसॉफ्ट. और कॉलेज में एवरी सेमेस्टर वी हैड टू मेक 1 AI रिलेटेड प्रोजेक्ट. इसके अलावा भी आई वॉज डूइंग थिंग्स ऑन माई ओन कि मैं आउट ऑफ प्रैक्टिस ना हो जाऊँ. इसमें मैं क्या करता था, मोटिवेशन नहीं आती थी तो आई यूज टू फाइंड प्रॉब्लम्स इन माई लाइफ कि मेरे को क्या प्रॉब्लम थी. एक जैसे यूट्यूब में मेरे बहुत प्लेलिस्ट थे, इसमें गाने सुनता था बट मैं उनको मोबाइल पे स्क्रीन लॉक करके नहीं सुन सकता, तो दे नीडेड टू बी ट्रांसफर टू स्पॉटिफाई. अभी बहुत रिगरस काम. व्हाट आई वांटेड टू डू इज राइट अ कोड जो ये काम मेरे लिए कर दे. यू सी दिस इज द ब्यूटी ऑफ प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग. ये एक प्रोजेक्ट बनाने के लिए आई फिगर्ड आउट अ लॉट ऑफ थिंग्स. API कैसे होता है, API कॉल क्या होता है, ऑथराइजेशन कैसे करते हैं, दो API को मिक्स कैसे करते हैं, ये सब कुछ मैं 20-25 घंटे में ये पूरा कोर्स फिगर आउट, कोर्स नहीं ये पूरा प्रोजेक्ट फिगर आउट करने में लगाया. एंड इट फाइनली वर्क्ड. ये मेरे CV में आज तक ये चीज तुमको दिखेगी कि YouTube टू Spotify प्लेलिस्ट कन्वर्ट. और ये सब करते करते थर्ड ईयर खत्म हो गया. नाउ इट वॉज टाइम फॉर द एक्चुअल इंटर्नशिप. अब माइक्रोसॉफ्ट इंटर्नशिप वॉज अ वेरी फ्रूटफुल एक्सपीरियंस, समथिंग वेरी न्यू. मोर देन एनी कोडिंग या फिर कोई मतलब टेक रिलेटेड स्किल, आई लर्न कि कॉर्पोरेट कैसे काम करते हैं, हाउ टू सर्वाइव इन कॉर्पोरेट, हाउ टू डू द बेस्ट इन कॉर्पोरेट कंपनीज पॉलिसीज की वजह से आई एम नॉट अलाउड टू टॉक अबाउट द पर्टिकुलर वर्क दैट आई डिड, बट इट वॉज मोर डेटा रिलेटेड आई वुड से. By the way, if you want to know more about how this internship went, here is a video, or here is a video about the day in my life while I was doing this internship. Again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. खुद के जितना जरूरत है उतना तो करना पड़ेगा, बट अदर देन दैट आई थिंक आई वॉन्ट बी बिकॉज ओवर द लास्ट 2-3 years YouTube has taken a lot of my free time and I don't hate that thing. I actually love doing that. तो अदर देन दैट इफ आई एवर गेट अ प्रोजेक्ट आइडिया, जैसे मैंने अपना कोई लाइफ का प्रॉब्लम देख लिया जिसको मैं ऑटोमेट कर सकता हूँ, तो आई विल बी डेफिनेटली स्पेंडिंग 20 more hours टू ऑटोमेट अ 20 minute का प्रोसेस. सो येस, दैट वॉज माई 6 साल की कोडिंग जर्नी, नॉट वेरी ग्लोरियस और प्लान्ड. मैंने ऐसा बहुत कुछ अचीव नहीं किया है कंसिडरिंग कि मैं 6 साल से कोडिंग कर रहा हूँ, बट इट हैज़ टेकन मी प्लेसेस. यू माइट बी एबल टू टेल कि मैं बहुत गर्मी में फैन ऑफ करके ये वीडियो शूट कर रहा हूँ. सो थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग. आई अप्रिशिएट योर सपोर्ट इन एनी शेप और फॉर्म. अगर जॉब की टेंशन है तो प्लीज़ गो एंड चेक मसाई आउट, द फर्स्ट लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. एंड इफ यू आर स्टिल वॉचिंग, सच में तुम लोग यार डब्लू ऑडियंस हो यार. चलो एनी वे, टाटा, सी यू सून.